नमस्कार दर्शकों, मेरे YouTube कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा विषय है बुखार। बुखार दोस्तों कई तरह का बुखार होता है, जिसमें वायरल बुखार, सर्दी खांसी के साथ बुखार, सर दर्द के साथ बुखार, इस तरह से कई तरह से ये बुखार हमारे बच्चों, महिलाओं, बुजुर्गों और स्वास्थ्य युवाओं को बुखार की गिरफ्त में जब आ जाते हैं तो उन्हें बहुत तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है। आज हम आयुर्वेद की एक अमूल्य औषधि के विषय में जानेंगे, जो बुखार जैसी समस्याओं में बहुत ही कारगर है। इस औषधि से कई दिनों पुराना बुखार कुछ ही समय में पूर्ण रूप से ठीक हो जाता है। ये औषधि साथ ही साथ फेफड़ों में जमा हुआ कफ और सर्दी खांसी को दूर करने में भी कारगर भूमिका निभाती है। दोस्तों, इससे पहले मैं निवेदन करूंगा कि मेरे इस कार्यक्रम को लाइक करें, इस प्रोग्राम को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है, मेरी जानकारी अच्छी लगती है तो इस प्रोग्राम को शेयर करें, ताकि लोगों का फ़ायदा हो सके, इन अमूल्य औषधियों की उनको जानकारी मिल सके। आइए जान लेते हैं काल मेघ के किस प्रकार उपयोग किए जाएं। सबसे पहले इसकी पहचान देखते हैं। देखिए दोस्तों, इस वृक्ष में इस तरह के छोटे छोटे फल लगे होते हैं, जो पकने पे लाल हो जाते हैं। इसमें सफ़ेद फूल लगे रहते हैं। ये पौधा लगभग 1.5 से 2, 2.5, 3 फीट तक का होता है दोस्तों, और छुप के रूप में, झुक्के के रूप में फैला रहता है। इसका बहुत ही आसान तरीके से उपयोग है। इसका उपयोग बुखार रोग में, सर्दी खांसी, वायरल बुखार, फीवर और अन्य तरह के जितने भी बुखार होते हैं उसमें सब में ये बहुत ही कारगर औषधि है। इसको अच्छे से ध्यान से आप देख लीजिए, और यदि इसके बाद भी यदि आपको किसी प्रकार इसको पहचानने में दिक्कत हो तो मुझसे पूछ सकते हैं दोस्तों। ये पूरे भारत में आसानी से मिलने वाला पौधा है दोस्तों। आइए जानते हैं इसका उपयोग कैसे करें। इसका दोस्तों पंचांग उपयोग होता है। कहने का अर्थ है, इसको जड़ सहित उखाड़ लें। इसके थोड़ी सी जड़, थोड़ा सा तना और थोड़ी सी पत्ती, थोड़े से फल फूल आदि लेकर, यानी पूरा पंचांग लेके लगभग 20 ग्राम पंचांग इसका ले लें और इसे 1 गिलास पानी में गर्म करें। अच्छा, खूब उबालें दोस्तों। जब पानी लगभग 1 कप बचे, उस पानी को सुबह खाली पेट, सबसे पहले सुबह खाली पेट पिएं और आधे घंटे तक कुछ भी ना खाएं पिएं। ठीक है दोस्तों। इसी प्रकार से इसको शाम को भोजन करने के बाद भी एक बार लें। इस तरह से एक दिन में इस काढ़े को यदि 2 बार आप उपयोग करते हैं, और ये लगभग दोस्तों 3 से 4 दिन में अपना पूर्ण असर दिखाता है। तो इस औषधि पर पूर्ण विश्वास करते हुए, जो कि बुखार के लिए बहुत ही अमूल्य औषधियों में शामिल है आयुर्वेद के अंदर दोस्तों, इसको उपयोग कर